ये जो कप सिरप आप देख रहे हैं, क्या पता आने वाले कुछ समय में आपके बच्चों की जान ले ले। सुनने में डरावना लग रहा है, लेकिन ये कोई अफवाह नहीं, हकीकत है। राजस्थान में अब तक 3 बच्चों की मौत सिर्फ इसी कप सिरप से हो चुकी है। और डॉक्टर जिसने ये दवा खुद ली थी, वो भी 8 घंटे बाद गाड़ी में बेहोश मिला। ये वही सिरप है जो सोंज फार्मा कंपनी ने बनाया। और सबसे खतरनाक बात ये है कि ये सिरप टेस्ट में 40 बार फेल हुआ, लेकिन फिर भी मार्केट में बिक रहा है। जुलाई से लेकर अब तक राजस्थान में 1.33 लाख बोतलें डिस्ट्रीब्यूट हो चुकी है। अब सोचो कितने घरों में ये जहर अब भी रखा है और कितने लोगों को अंदाजा भी नहीं है। अब गवर्नमेंट ने इस सिरप को पूरी तरह से बैन कर दिया है, लेकिन जो नुकसान हो चुका है वो तो वापस नहीं आएगा। तो अगर घर में कोई भी कफ सिरप रखा है तो उसका नाम जरूर चेक करें, क्योंकि अगली बार ये सिरप इलाज नहीं जानलेवा भी साबित हो सकती है। इस वीडियो को शेयर करो ताकि कोई और जान न जाए।